चले आते हो हर रोज इन ख्वाबों में, चुपके से आ भी जाओ एक दिन मेरी बाहों में। तेरे ही सपने अंधेरों में उजालों में, कोई नशा है तेरी आंखों के प्यालों में। तू मेरे ख्वाबों में, जवाबों में, सवालों में, हर दिन चुरा तुम्हें लेता हूँ ख्यालों में। मुझे प्यार कैसा खुमार है हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम करेंगे बोन फायरिंग। आज आप हमारे साथ एंड तक बने रहे और देखिए कैसे हमने सारा सामान गैदर किया और कितना एंटरटेनिंग था। आप भी ये सब कर सकते हैं। अच्छे से पढ़ाई कीजिए और जल्दी जल्दी आइए। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड ऑल्सो कमेंट। सो अभी हम जा रहे हैं, सामान गैदर करेंगे और फिर हम इंजॉय करेंगे। सो एंड तक बने रहें। सो ये है हमारा हॉस्पिटल एरिया और इधर है आयुष बिल्डिंग और ये है मेडिकल कॉलेज का पूरा बिल्डिंग जो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। और इसके जस्ट पीछे हमारा हॉस्टल है। डांस करो ना। ये संयुक्ता त्रिपाठी एंड ये वर्षा एंड सिमरन कुमावत और ये इनकी मेहनत का नतीजा। हम सिंगल हैं। बोलियो मे बी विंटर वेकेशन में पकड़ो, ये सोच रहे कौन सा पकड़ो। सो इसके बाद हम लोग आए हॉटस्पॉट जहाँ ये कॉफ़ी पी रहे हैं। एक चाय किसको पीनी है? और ये हमारे लिए चाय। भाई साहब वहाँ के मेरे दोस्त को जरूर लेना। अरे आओ। और ये सिमरन का दोस्त। चाय पिलाओ इसको, कॉफ़ी पिलाओ। I hope you guys enjoyed the video a lot. Don't forget to like and share the video, and if you are new to the channel, please do subscribe and tap the bell icon.